हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, ये हमारे पास टेक्नो का KE5 फ़ोन है। दोस्तों, ये KE5 फ़ोन में दिक्कत क्या हो रही है दोस्तों, इसमें दिक्कत स्पीकर की दिक्कत हो रही है। देख लीजिए यहाँ पर लिखा होता है मॉडल KE5 फ़ोन है और यहाँ पर स्पीकर में दिक्कत हो रही है, रिंगर इसका बज नहीं रहा है। और हमने दोस्तों यहाँ पर जो है लाइन चेक की तो हमें लाइन जो यहाँ पर मिल रही है वो एक लाइन यहाँ पर सही मिल रही है और दूसरी लाइन यहाँ पर शॉर्ट मिल रही है। तो दोस्तों, इस तरीके की दिक्कत इसमें आ रही है, एक लाइन सही मिल रही है और दूसरी यहाँ पर शॉर्ट मिल रही है। ये देख लीजिए, आपको मीटर से हम यहाँ पर चेक करके दिखाते हैं। इस तरीके से हम इसको रख लेते हैं कहीं ग्राउंड पर और यहाँ पर आपको दिखाते हैं चेक करके। तो देख लीजिए यहाँ पर जो रीडिंग मिल रही है फर्स्ट वाले पर मिल रही है, यहाँ इसकी ये देख लीजिए एक पे रीडिंग आ रही है और एक पे यहाँ पर शॉर्ट हो रहा है। तो दोस्तों, इस तरीके की दिक्कत इसमें हो रही है और ये दिक्कत हो रही है भाई, स्पीकर नहीं वर्क करेगा। जब ये दिक्कत होगी तो इसमें वर्क नहीं करेगा स्पीकर। तो यहाँ पर हमें ये प्रॉब्लम सही करना होगी। एक बार फिर से देख लेते हैं। यहाँ पर हम एक बार देख लीजिए, यहाँ से ये देख लीजिए शॉर्ट कर रहा है तो यहाँ पर रीडिंग आ रही। तो एक इसमें कहीं से शॉर्टिंग हो रही है और इस पीसीबी में ही शॉर्टिंग है, वो आपको देखना। आप चाहे तो पीसीबी बदल सकते हैं और चाहे तो इसको भी सही कर सकते हैं। तो दोस्तों, दिक्कत कहाँ से है वो आपको देखना होगा। तो यहाँ से देख लीजिए, आपको दिखाते हैं, बिल्कुल क्लियर दिखाएंगे ताकि आपको दिक्कत ना हो, कोई बनाने में कोई दिक्कत। तो दोस्तों, देख लीजिए यहाँ पर आपको दिखाते हैं, जो देख लीजिए दो कॉइल लगी हुई हैं, इन कॉइल से दिक्कत होती है। तो दोस्तों, इसमें एक कॉइल शॉर्ट कर रही है, इस वजह से प्रॉब्लम हो रही है इसमें। तो दोस्तों, हम यहाँ पर देख लीजिए चेक कर लेते हैं इसको। अभी हम यहाँ पर मीटर को बजट मोड पर लगाया हमने और यहाँ पर रखते हैं ग्राउंड पर और ग्राउंड से चेक करते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों, यहाँ पर क्या है कि दो कॉइल लगी हुई है, कॉइल दोनों पर सप्लाई आती है और एक यहाँ पर शॉर्ट कर रही है कॉइल, इसलिए वहाँ पर शॉर्ट हो रही है, रीडिंग नहीं मिल रही है, एक पर रीडिंग मिल रही है। इस वजह से जो दिक्कत हो रही है हमें वो इसी वजह से हो रही है। और यहाँ पर देख लीजिए, हम इसको रखते हैं, चेक करते हैं। यहाँ पर हमने रखा ग्राउंड पर और यहाँ पर देख लीजिए ये ग्राउंड कर रहा है, पहली कॉइल ये ग्राउंड कर रही है और यहाँ से शॉर्ट है कॉइल ये, और दूसरी वाली कॉइल जो है हमारी सही है। देख लीजिए रीडिंग मिलेगी उसमें, ये रीडिंग मिल रही तो सही है। तो दोस्तों, इस क्या करते हैं, इसको हम यहाँ से रिमूव करते हैं और रिमूव करने के बाद जो इसका फर्स्ट पॉइंट है जिस पे हमें सप्लाई मिलेगी, हम वहाँ से जंपर लगाएंगे। ये देख लीजिए, करीब से दिखाते हैं आपको। यहाँ पर देख लीजिए फर्स्ट वाली जो है ये शॉर्ट कर रही है यहाँ से, तो इसको कर देते हैं हम रिमूव। इस तरीके से रिमूव कर देते हैं। देख लीजिए, हमने रिमूव कर दी और यहाँ पर अब हम चेक करते हैं इसको। यहाँ पर हम मीटर से चेक करते हैं। ये देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए शॉर्टिंग और यहाँ पर देख लीजिए रीडिंग। तो दोस्तों, इसमें रीडिंग हमें मिलने लगी। तो इस तरीके से दोस्तों, जिस पर रीडिंग मिल रही है हमें, वहाँ से हम जंपर लगाएंगे। और यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर अभी भी शॉर्टिंग दिखा रही है, क्योंकि जो पॉइंट शॉर्ट वाला है वो इसमें जुड़ा हुआ था, कॉइल लगी थी। जो इस पॉइंट पर सप्लाई आ रही है उससे हम जंपर लगाएंगे और जंपर लगाकर स्पीकर पे डायरेक्ट जंपर लगा देंगे तो हमारी प्रॉब्लम ये सही हो जाएगी। तो दोस्तों, देख लीजिए यहाँ पर हम जंपर लगा देते हैं। यहाँ पर जो हमें कॉइल शॉर्ट थी और जो पॉइंट है यहाँ पर देख लीजिए, इस पॉइंट पर हम जंपर लगाते हैं। तो हमसे इधर देख लीजिए, यहाँ पर जंपर लगा दिया है। तो ये जो वाला पॉइंट है ये इसमें रीडिंग आ रही है और एक पर रीडिंग ऑलरेडी पहले से आ रही थी। तो हम यहाँ पर इसको जंपर कर देंगे रिंगर पर, तो ये हमारी प्रॉब्लम जो थी ये सही हो जाएगी। हमें सब इस बोर्ड की बदलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देख लीजिए, यहाँ पर हमने इसमें जंपर लगा दिया है और एक जंपर जहाँ लगा देते हैं पहले के, जहाँ पहले जंपर सप्लाई आ रही थी वहीं पे लगा देते हैं। एक जंपर हम वहाँ पे लगा देते हैं जहाँ पे हमें पहले से रीडिंग मिल रही थी। तो ये हमारे दो जंपर लग जाएंगे और इसमें हमें क्या दोस्तों, यहाँ पर अब हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। हमारा जो रिंगर वर्क नहीं कर रहा था अब वो हमारा रिंगर वर्क करेगा। तो चलिए दोस्तों, क्या करते हैं, यहाँ पर हम इसको अब लगाते हैं और यहाँ पर जंपर करके चेक करते हैं। चेक करने के बाद देखते हैं कि दिक्कत जो हमारी प्रॉब्लम थी, जो हो रही थी, वो अब सही हुई या अभी नहीं हुई। तो देख लीजिए, हमने यहाँ पर इसको बोर्ड को लगा दिया है और यहाँ पर हम कर देते हैं जंपर। तो यहाँ पर जंपर जो आपको लगाना है वो आपको जो नीचे पत्ता लगा हुआ है उसी पर जंपर लगा देना है, जिस पर रिंगर आपका अटैच होगा। तो चलिए, यहाँ पर हम दो जंपर लगा देते हैं पेस्ट के साथ। दोस्तों, क्या करते हैं, हम मीटर से चेक करते हैं। यहाँ पर जो रीडिंग हमें पहले नहीं मिल रही थी दोनों पॉइंट पर, आप चेक करते हैं। यहाँ पर देखिए रीडिंग मिल रही है हमें और इस वाले पॉइंट में मिल रही है। तो इसका मतलब है ये सही हो गया है हमारा फ़ोन। अब हम इसमें दोस्तों यहाँ पर रिंगर डिब्बी लगा देते हैं और चेक करते हैं। तो अब बिल्कुल सही काम करेगा, क्योंकि हमने मीटर से चेक कर लिया। जो दिक्कत पहले हो रही थी वो दिक्कत अब नहीं हो रही। यहाँ पर पहले शॉर्टिंग हो रही थी, अब वहाँ पर शॉर्टिंग नहीं हो रही है। तो आप चाहे तो पीसीबी बदल कर भी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन हमने पीसीबी नहीं बदली इसकी और हमने इसको इस तरीके से सही किया। जो दिक्कत थी हमने देख लिया, वहाँ पर दिक्कत हो रही, कॉइल शॉर्ट थी, हमने उसको शॉर्ट हटाया वहाँ से और उसके बाद में एक जंपर लगाया
और जंपर लगाने के बाद हमने ये प्रॉब्लम को चेक कर देख लीजिए, चेक करते हैं यहाँ प्रॉब्लम हम। तो यहाँ पर ये बज रहा है, यहाँ पर ये आवाज़ आने लगी इसमें। तो इस तरीके से प्रॉब्लम थी इसकी, सही हो गई प्रॉब्लम। तो इस तरीके से आप प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं बिना पीसीबी बदले। तो देख लेना, आपको चेक कर लेना, उसके बाद आप सही कर सकते हैं।